लो भाई चना बैठ लिया, अब ट्रैक्टर पर चना चलाऊंगा। गति से लो मैं भाई। फोर बाई फोर ला रखा भाई। धूल देखो भाई, कुछ नहीं दिख रहा धूल में। कितने गए? केदा लो भाई, ट्रैक्टर अपने जो है साइड चेंज कर दी है। दिखाते हैं दोबारा भाई। बाबा का जीत गए। ओ पम्मी है, जीत गए भाई। उड़ जाना मनु। लो भाई, अब बराबर में खेत है, इसमें देखेंगे कच्चे में एक बार। फिर पक्का में ले, पक्का में भी जोड़ता है ना कच्चा में। लो भाई, अपने ट्रैक्टर कर लिए सीधे और करते हैं स्टार्ट। भाई दोनों ही आगे तो उठाएं। सही कर देंगे।
था पर रह गया तू क्लच शाफ्ट स्लिप तो कटा देगा ਨੂੰ ਤਾਂ ਘੜ ਦੇ ਯਾਰ ਸੀਰੀ ਕਲਾ ਛੋਟਣ ਮਨੀ ਪੇਟੀ ਲੱਗ ਜੀ ਸਟੰਟ ਮਾਰ ਦੇਖੂੰਗਾ ਥੋੜਾ इस पे बाकी कच्चे में दबाए हो पूरा जमा करेगा बाकी तो भाई इसके तो पंजे फंसेंगे यूं को छोटा पैर है